हमारे इस वीडियो में हम बात करेंगे उत्तराखंड के पहाड़ी इलाकों में पाए जाने वाले भोटिया कुत्तों की। ये कोई ऐसा वैसा कुत्ता नहीं होता। ये कुत्ते अकेले ही बाघ और तेंदुए से लड़ने की हिम्मत रखते हैं। और तो और जहाँ 2-3 भोटिया कुत्ते साथ में हो जाएं, वहाँ बाघ की भी हिम्मत नहीं होती इनसे उलझने की। पहाड़ों के इस भोटिया कुत्ते को इसकी आक्रामकता और वफादारी के लिए जाना जाता है। दोस्तों, ये कुत्ता उत्तराखंड, हिमाचल प्रदेश, जम्मू कश्मीर, नेपाल, भूटान, सिक्किम इन सभी इलाकों के पहाड़ी वाले क्षेत्रों में पाए जाते हैं। ये कुत्ते कद काठी में काफ़ी बड़े और खूंखार होते हैं। जहां भारत में आज लोग कई विदेशी नस्ल के कुत्ते पाल रहे हैं, तो वहीं भारतीय नस्ल के भोटिया कुत्ते अपनी पहचान खोते जा रहे हैं। दरअसल में ये भोटिया कुत्ते तिब्बतियन मस्टीफ की ही एक प्रजाति है। ये कुत्ते उच्च हिमालयी क्षेत्र में मिलते हैं, लेकिन इनकी कुछ मिक्स प्रजातियां निचले हिमालय क्षेत्र में भी मिलती हैं। ये कुत्ते आम भारतीय कुत्तों से काफ़ी बड़े होते हैं। इनका जबड़ा बेहद ही मजबूत और शरीर पर घने बाल होते हैं। ये कुत्ते बुद्धिमान, बलवान और ईमानदार होते हैं, इसलिए अपने मालिक के लिए ये किसी भी जानवर से लड़ जाते हैं। उत्तराखंड में एक भोटिया जनजाति रहती है जो भेड़ पालन का काम करती है, और मौसम के अनुसार ये हिमालयी क्षेत्रों में अपना आवाज बदलते रहते हैं। ये लोग अपने साथ 3 से 4 भोटिया कुत्ते रख लेते हैं, और ये 3 से 4 कुत्ते ही 500 से लेकर 600 भेड़ बकरियों की रक्षा के लिए बाघ से भी लड़ जाते हैं, लेकिन किसी भी भेड़ बकरी को नुकसान नहीं होने देते। कि इसी वफादारी की वजह से आम लोग भी अब इन्हें पालने लगे हैं, और उत्तराखंड के भी कई गाँव में आपको ये भोटिया कुत्ते जरूर नजर आ जाएंगे। गाँव के लोग इन्हें बंदर, सुअर और बाघों से बचाने के लिए पालते हैं, और इन कुत्तों को खुले में घूमना ही ज़्यादा पसंद होता है। चेन में बांध कर रखने से ये कुत्ते बेचैन हो उठते हैं। ये कुत्ते किसी भी अनजान व्यक्ति को गांव में घुसने नहीं देते। इनमें वफादारी का ये गुण आनुवंशिक रूप से पाया जाता है। आपने जितने भी भारतीय और विदेशी नस्ल के कुत्ते देखे होंगे, उनमें से भोटिया कुत्ता सबसे खूंखार और सबसे वफादार होता है। इस कुत्ते के बारे में प्रधानमंत्री मोदी जी ने मन की बात में भी चर्चा की थी, और अब करनाल में स्थित राष्ट्रीय पशु आनुवंशिक संस्थान ने भी इस कुत्ते को रजिस्टर कर लिया है, जिससे कि अब इसे भारत में एक नई पहचान मिल गई है। अगर आप उत्तराखंड, हिमाचल या जम्मू से हैं, तो आपने इन कुत्तों को अपने गांव या आसपास कहीं जरूर देखा होगा। अगर आप भोटिया कुत्ते के बारे में ये बातें पहले से जानते हैं, तो आप हमें नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर बताना। हमारा आज का वीडियो आपको पसंद आया हो तो हमारे इस वीडियो को लाइक कीजिए, और हमारे इस वीडियो को अधिक से अधिक शेयर भी कीजिए। अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं, तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। हम अपने इस चैनल पर इसी तरह की जानकारियाँ देते रहते हैं। इसके बाद